हेलो दोस्तों, आज है 26 जनवरी और हमारे तरफ से आप सबको हैप्पी रिपब्लिक डे। आज हम लोग जा रहे हैं कैंपिंग करने। देखते हैं, हम लोग प्रोग्राम तो बनाए हैं बीड़ बिलिंग जाने के लिए। अभी हम जाएंगे और मेरा जिदान जाएगा, मेरा बेटा। और बीड़ में मिलेगा बंटी आएगा धर्मशाला से। फिर हम लोग वहाँ से ऊपर जाएंगे बिलिंग, जहाँ पे पैराग्लाइडिंग होती है वहीं पे कैंपिंग करने का विचार है। देखते हैं। क्यों जी दान, ठीक हो? हाँ ठीक हूँ। कुछ बोलना चाहोगे? नहीं अभी तो नहीं, वहाँ पहुँच के देखते हैं कैसा होगा सीनरी। चलो ठीक है, ओके सर। अब हम लोग बाइक पे ही मिलेंगे। अब क्या आज 26 जनवरी है। आज अधिकारी लोग ज़्यादा एक्टिव हैं। काफ़ी ट्रैफिक है। मंडी में ऐसे ज़्यादा ट्रैफिक होता नहीं है। अभी परेड होने वाला होगा। ये लोग बाईपास भेज रहे हैं, बोल रहे हैं बस स्टैंड लेके जाओ। बस स्टैंड होके जाना पड़ेगा। पहले से कुछ भी प्री प्लान नहीं होता है इनको, जैसे कुछ होता है बस प्लान। देखिए कितना ट्रैफिक लग गया, जबकि आज लोग घर से बाहर नहीं निकलेंगे ज़्यादा। अभी हम लोगों को 2-3 किलोमीटर का फड़का लग गया। अब हम लोग जाएंगे पहले बस स्टैंड, फिर बस स्टैंड से घूम के फिर आएंगे। तब तक 4 किलोमीटर का फ़र्क पड़ जाएगा। हम लोग बिजनी पहुंच गए और बिजनी से आगे निकल रहे हैं। मैं कैमरा ऑन किया हूं इसलिए कि कुछ आप लोगों को बता सकूं। ये जो हाईवे है मंडी टू जोगिंदर नगर, इस पे अभी 4 लेन का काम शुरू हो गया है और इसलिए हमको काफ़ी टाइम लगने वाला है। कुछ ज़्यादा रास्ता ख़राब है। अभी कुछ दिन पहले आया तब तो काफ़ी ज़्यादा ख़राब था, लेकिन अभी देखते हैं कैसा है। लेकिन मुझे लग रहा है ख़राब ही होगा। सामान भी ज़्यादा, इसलिए हम धीरे ही जाएंगे। पद्दर तक तो हमको परेशानी है, पद्दर से आगे ठीक हो जाएगा। हम लोग पाखरी पहुंच गए, फिर हम लोग पहुँचेंगे दरंग, फिर दरंग से पाली, फिर पाली से कुन्नू, फिर कुन्नू से पद्दर। इतना दूर रास्ता ख़राब है। उसके बाद रास्ता कुछ इस तरह का मिलेगा जो अभी है सामने। अभी हम लोग आ गए दरंग। ये दरंग स्कूल हो गया। यहाँ पे भी काफ़ी काम चला हुआ है। रास्ता देखो कितना गीला है। बहुत मोड़ है, बहुत सारे मोड़ को ख़त्म करने की कोशिश किया जा रहा है। जहाँ ज़्यादा मोड़ है वहाँ सीधा सड़क निकाल। आ गए हम लोग कुन्नू। अभी यहाँ से 5 किलोमीटर और है पद्दर, और पद्दर के बाद जो है सड़क अच्छा हो जाएगा। अभी बहुत बुरा था, मैं वीडियो नहीं बनाया हूँ क्योंकि वीडियो बनाने के चक्कर में मैं नहीं चाहता हूँ कि गिर जाऊँ। और सड़क पे इन्होंने पानी डाल रखे हैं और वो हो गया है कीचड़, मोटा कीचड़ हो गया। तो गाड़ी मेरी थोड़ी स्केट कर रही थी। हमने कहा यार आराम से चलते हैं, वीडियो बाद में बनता रहेगा। तो अभी कुन्नू सब हम लोग बाहर हो गए। ये पद्दर मार्केट आ गया। यही बस स्टैंड भी है। यह है बस स्टॉप। मंडी यहाँ से ठीक 30 किलोमीटर है। के बाद मैं आपको कुछ दिखाता हूँ, आगे देखते रहिएगा, शायद मैं दिखा सकूँ। सामने देखिए बिल्कुल सीधा में
धौलाधार की पहाड़ियाँ, जो वाइट स्नो कैप है, ये धौलाधार रेंज है। पता नहीं कैमरे में दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, लेकिन ये है आपका, इसको दिखाने के लिए मैं बोल रहा था। ये आगे पद्दर से आगे जंगल। जंगल मुझे बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि ये लगता है कि हाँ नेचर के करीब आ गए हम। देखिए जंगल, और जंगल में सड़क, ये तो और अच्छा लगता है। और सड़क अगर अच्छा हो तो भाई ये तो और अच्छी बात है। कहीं सिंगल है, कहीं डबल हो जाता है। पहाड़ी एरिया का ऐसा ही है, कौन सी सड़क जो सिंगल रहेगी डबल रहेगी, ये उसके क्षेत्र पर निर्भर करता है। अब यहाँ देखो डबल हो गया, लेकिन मैं जाऊँगा थोड़ा इधर से, क्योंकि इधर गड्ढा है। नहीं घबरा, ये नहीं है, तेंदुआ नहीं है ये कुत्ता ही है वैसे इस जंगल में तेंदुआ मैंने 2 बार देखा है, थोड़ा आगे पीछे है, लेकिन इसी जंगल में मैंने देखा है यार। और बरसात के दिनों में देखा हूँ मैं, जब भी देखा हूँ बरसात के दिनों में। ये है लैंडस्लाइड वाला प्लेस, जहाँ से कुछ साल पहले ये ऊपर की पहाड़ी सड़क के नीचे आ गई थी। और यहाँ पे कुछ दुकानें थी जो हमारे लेफ्ट साइड में है, वो वहाँ पे 5-6 लोगों का डेथ भी हो गया था। हाँ ये पत्थर लाल है, बड़ा अच्छा लगता है देख के। देखो वो देखो लाल, इधर से तो नहीं उतना लाल दिख रहा है, लेकिन उस साइड से बहुत लाल दिखता है। ये आ गए हम लोग उरला। घटासनी तक बिल्कुल चढ़ाई है, घटासनी के बाद डाउन हो जाएगा। एक बार यहीं पे हम लोग देखे थे, तेंदुआ का बच्चा था, सिर्फ बच्चा देखे थे हम लोग, लेकिन तेंदुआ नहीं देखा था, लेकिन तेंदुआ का बच्चा देखा था, तो वो भी होगा यहीं पे। अब हम पहुंच गए घटासनी। ये जो देख रहे हैं, यहाँ से अगर हम राइट को ऊपर चढ़ेंगे तो हम चले जाएंगे झटिंगड़ी, और झटिंगड़ी से हम लोग आगे निकल जाएंगे आते तो बरोट वैली पड़ता है। और बरोट से आप सीधे रास्ता पकड़ोगे, वहाँ से तो एक आता है राजकुंद्रा करके जगह, उधर से फिर हम लोग पहुँच जाते हैं बीड़ बीलिंग। यहाँ पे नमक की पहाड़ है और यहाँ नमक की खुदाई होती है। यहाँ पे कभी थिसिस सागर था, यहाँ पे कभी एक सागर था जिसकी सारा नमक जो है यहाँ पे है इकट्ठा, करोड़ों साल पहले। जब ये यहाँ पे पहाड़ नहीं था तो यहाँ पे समंदर था। बताइए प्रकृति कैसी है, कभी यहाँ समंदर था, आज पहाड़ हो गया, और जहाँ प्लेन था पहाड़ था वहाँ दरार हो गया, वहाँ समंदर हो गया। ये है अर्थ मशीन, ये अपने आप को चेंज करती रहती है, हमें और आपको नहीं पता लगता। हम तो ये जानते हैं कि जलजला आ गया, लैंडस्लाइड हो गया, एक्चुअली में वो अर्थ मशीन अपना काम कर रहा है। एक बार मैंने तेंदुआ यहाँ देखा था, तब ये इतना चौड़ा सड़क नहीं था, रात को मैं आ रहा था, एक पहाड़ से उतर के दूसरी पहाड़ के नीचे भाग गया। मार्केट 26 जनवरी की वजह से बंद है और संडे भी है। चौतरा आ गए हम लोग।
आ जाओ बंटी आ जाओ। देखो झंडा लगाया। वालेकुम सलाम। आगे आओ आगे। कैसे हो बंटी? बहुत बढ़िया, आप बताइए। बस ठीक है। एक्चुअली जानते हो क्या हुआ? जैसे मंडी से हम लोग निकले ना, तो वीआईपी दस्ता आई थी, तो पुलिस वाले ने वहाँ रोक दिया। अच्छा। फिर बोले वो बिहुली होके जाओ। फिर वहाँ आए, फिर 4 लेन वालों ने 2-3 जगह रोक दिया। थोड़ा काम चल रहा है ना, तो इसलिए। मैं भी सोचा कि मेरे से पहले आप नहीं पहुंच जाए। मैं भी नहीं, मैं पहले पहुँच तो नहीं जाता, बराबर ही पहुँचते। ज़्यादा देर नहीं हुआ तुझे आए हुए। हाँ अभी ये समझ। हाँ तो मतलब, हाँ तो हम थोड़ा सा पहले पहुँच सकते थे, लेकिन वो उन्होंने रोक दिया ना। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से आ जाओ अच्छे से। चलो ठीक है फिर। कि हम लोग बीड़ पहुँच गए थे। अब हम लोग जा रहे हैं ऊपर बीलिंग। बीलिंग यहाँ से पड़ेगा 18 किलोमीटर दूर, लेकिन हम लोग अभी 3-4 किलोमीटर आगे जाके रुकेंगे। वहाँ से कुछ सामान लेना है, ज़्यादा नहीं, ग्रोसरी का सामान थोड़ा सा लेना है। काफ़ी चढ़ाई है, सामान भी ज़्यादा है। ये है फुल्ली लोडेड मेरी गाड़ी। ये देखिए फुल्ली लोडेड। ये स्लीपिंग बैग, टैंक बैग, सैडल बैग, टेल बैग, स्टैंड, और ये नीचे बिछाने के लिए, और ये हमारा प्यारा तिरंगा झंडा। अरे शाबाश। ये देखिए धौलाधार रेंज। यहाँ बर्फ गिर गया है। तो अभी हम लोग पहुँच गए हैं बीड़ बिलिंग। क्या टाइम हो रहा है बंटी? हम आपका बहुत बड़ा सब्सक्राइबर है। लेकिन यार मेरा तो अभी बड़ा नया चैनल है। कर लो, सब्सक्राइब कर लो। आपका नाम क्या है? मेरे को बता। तो भाइयों देखिए, हमारे ये मित्र लोग हैं, ये हमारे सभी सब्सक्राइबर हैं, और ये बहुत अच्छी बात है कि इतने सब्सक्राइबर मुझे एक ही साथ मिल गए। नमस्ते। नमस्ते। तो आपका क्या नाम होगा? मेरा नाम चाशी उशुका। वेरी गुड नेम। आपका नाम? मेरा नाम रबलिंग। बोलो बोलो, सबका आ एरब जाएगा। संपू रबलिंग। जल्दी जल्दी बोलेंगे तो आ जाएगा सब। बोलो भाई जी। निमिंग चशीजों पुयरब। तेमेसामुडा चेजोंगो बल्ले उस्माकी पास आप लोग आप लोगों वाला ये लोग समझ पाएंगे, तो आप लोग और लोगों का अगर दिखाना होगा ना अपना, तो और लोगों को बनाना पड़ेगा। और मेक श्योर सब्सक्राइब। भैया को फॉलो करो। हाँ ये देखिए धौलाधार रेंज। एक चीज़ आप देखिए, पता नहीं कैमरे से दिख रहा है कि नहीं, यहाँ पे एक धुंध सा है जो दिख रहा है, वो नीचे का पोल्यूशन है। लेकिन आसमान देखो ऊपर एकदम साफ है, एकदम साफ है। लेकिन ये जो एयर है इनके घनत्व तो कुछ ज़्यादा है, तो ये नीचे यानी कि ग्रीन हाउस बन गया है ये नीचे, अगर देखा जाए तो। ये देखो आप, अब बारिश जब हो जाती है तो ये सब ख़त्म हो जाता है, तभी हमको नीला आसमान और साफ दिखाई देता है। क्योंकि हम लोग बहुत हाइट पे हैं, इसलिए हम लोगों को काफ़ी अच्छा दिखाई दे रहा है यहाँ पे। हिमालय की तमाम पर्वत श्रृंखलाओं में से धौलाधार श्रृंखला में बसा कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट के 21 तहसीलों में से बैजनाथ तहसील के अंदर बीड़ बिलिंग अपने 2400 मीटर की ऊंचाई पर बसा हुआ है, जो देखने में अत्यंत सुंदर है। यहाँ पे पैराग्लाइडिंग, ट्रैकिंग और साइकिलिंग एडवेंचर जैसे स्पोर्ट्स का ज़्यादा बोलबाला है, और यहाँ पे विश्व के तमाम देशों से लोग आते हैं पैराग्लाइडिंग करने के लिए। चलो सुबह देखेंगे, सुबह 6 बजे शुरू हो जाता है यहीं पे ना जिना। पहले एक बार बात कर लेते हैं।
हम लोगों का टेंट लग गया है। ये देखिए टेबल लग गया हमारा, ये नीचे हमने बिछा दिया है। और मैं आपको टेंट का सेटअप दिखाता हूँ। ये हमारा टार्प हो गया और ये हो गया हमारा टेंट का सेटअप। ये हो गया हम लोगों का। ऐसे 2 आदमी इधर सो जाएंगे, 1 आदमी इधर सो जाएगा। कुछ सामान इधर है, हेलमेट। ये पोहा है, अभी इसी को खा लेंगे और थोड़ी देर बाद में भी खाना बनाना शुरू कर देंगे। पानी तो है हम लोगों के पास ऐसा एक, लेकिन और पानी चाहिए होगा तो हम लोग जा रहे हैं पानी लेने। प्रदीप भाई पानी देंगे क्या इसमें? पानी सारा नीचे। अभी हम लोग बनाने जा रहे हैं चिकन और चावल। प्रोग्राम तो ये था चिकन रोल बनाने का, लेकिन शाम को मज़ा नहीं आएगा। हम लोग बनाएंगे इसको मॉर्निंग में, कोशिश करते हैं, और बनाएंगे पनीर से, क्योंकि चिकन रखेंगे नहीं, कोई जानवर आ सकता है। ये हम लोग का चिकन है और ये भी हम लोग प्याज वगैरह काट रहे हैं। आज बनेगा चिकन और चावल। ढक्कन तो एक ही जैसा। थोड़ा छोटा ही रखते हैं। सही है। हम लोग चिकन का पीस बहुत लाए थे, बड़ा बड़ा। फिर हमारे पास देखिए चापड़ भी है, इससे तो ये सॉलिड है, ये वाला सॉलिड है। थोड़ा पीस हम लोग कर रहे हैं छोटे छोटे। विक्टोरिनॉक्स का चाकू, ये हड्डी भी काट देता है, इतना पतला है ना। देखो हड्डी कैसे काटेगा, देखना। ये देखो हड्डी कैसे काटता है, ये देखो। हम लोग होगा चिकन डिनर आज। अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये शाम का टाइम है। बंटी क्या टाइम हो रहा है? 5:30 हो रहा है। अब ये मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। ये हॉरिजन पे देखो आप, हॉरिजन पे एकदम, ये देखो हॉरिजन पे एकदम, ये देखो आप, ये देखो। ये पीछे जो दिख रहा है पता नहीं, ये कैमरे में तो अभी नहीं दिख रहा है, लेकिन मैं जब मैं इसको एडिट करूँगा तो मैं कोशिश करूँगा इसको दिखाने को। ये देखो आप, ये हम लोगों का कहाँ बनाइएगा? उसी बनाइएगा। टेंट सेटअप हो गया है हम लोगों का। खाना बनने जा रहा है। तो ये हो गया, प्याज वगैरह हम लोग काट लिए हैं। अभी हम लोग जा रहे हैं सूप बनाने। मैगी ऊपर से गर्म कर रहे हैं। अच्छा एक चीज़ मैं आप लोगों को क्लियर कर दूं। कई लोग ये बोलते हैं ये चीज़ जो ना दूर होना चाहिए। ठीक है, दूर होना चाहिए, लेकिन इतना भी नहीं होना चाहिए कि ये ठंडा रहे और ये जले ना, वेपर ना हो। तो इसकी गर्मी इसको थोड़ा लगेगी तो ये वेपर होगा। हाँ, देखते रहेंगे कि सही है कि नहीं सही है। अगर ज़्यादा गर्म होगा तो हम इसको हटा देंगे, क्योंकि ये नॉर्मल टेम्परेचर वाली होती है। इसको हम अगर ज़रूरत पड़ेगा तो हम यहाँ लगा लेंगे, ज़रूरत पड़ेगा तो यहाँ, लेकिन हम सटा के ही रखते हैं फ़िलहाल, क्योंकि ये ऐसे ही है, सही है। बड़े आदमी हो गए, सही बात है। हाँ, तो हम लोगों ने नॉर का सूप था, हम लोगों ने इसमें डाले हैं मैगी और डाले अपने तरफ से ये मटर के दाने हरा मटर।
यार देखो ये इंसुलेटर वाली कप है, हमने इसमें डाल दिया। हमको मुझे लगा कि ये गर्म नहीं है, मैं ऐसे पी लिया, होट ही जल गया कि गर्म है। ये है मटर सूप, और अंदर से पूरा गर्म है यार, देखो मुंह जल गया। इसका नाम है मटर सूप, मटर से मटर मैगी सूप। हाँ, बहुत टेस्टी बना हुआ है। चम्मच से भी हम लोग खा पी सकते हैं। हाँ, मटर चम्मच निकाल खा लो। ये देखो काफ़ी अच्छा है, बहुत अच्छा लग रहा है। गर्म है यार बहुत। बस तो अभी मैंने जो इसके पहले दिखाया था वो 5:30 पे दिखाया था। अभी जो है 5:50 हो गया है। और ये हॉरिजन पे देखो क्या नेचुरल है यार, क्या पेंटिंग है, वाह। ये है कुदरत का पेंटिंग, देखो नेचुरल। इसके पीछे कितने पहाड़ हैं, कितने क्या हैं, सब छुपे हुए हैं। हॉरिजन पे देखो आप, एकदम हॉरिजन पे कैसा दिख रहा है, क्या कलर है, हर मिनट बदल रहा है। अभी आधा घंटा पहले कुछ और था, 20 मिनट पहले कुछ और था। सूप खा लिए, नहीं सूप पी लिए यार, खा भी लिए। ऐसा लग रहा है फिल्टर लगा है ना? हाँ। ऐसा लग रहा है वीडियो में फिल्टर लगा है। उसमें से थोड़ा सा डीजल होगा, निकाल के डीजल देखने स्टोव के कमी नहीं बा, स्टोव के कमी नहीं बा ना। क्या नाम, स्टोव की कमी नहीं। देखो एक स्टोव ये हो गया, एक स्टोव इसमें है, और ये हाँ ये भी सही है। ये भी तो स्टोव ही है। कितना बढ़िया जल रहा है माशाल्लाह। सूखा है ना। नहीं इसको खड़ा रखे हैं ना, वो छोटा छोटा होता है ना, एयर बंद हो जाता है इसलिए। तो दो क्या गड़ने के लिए ठीक है, ये कम हो जाता दो क्या है। यहाँ पे देखो हो गया, ऑरेंज कलर का हो गया। ये देखो मसाला हो गया, मसाला हाथ से डालें। MDH से अच्छा है। क्या मतलब खाना वाना देखो ये टूट गया, ये दिख रहा है। क्या हो गया? ये क्या? समेट के अच्छा से धो के, वाह वाह। आज खाना वाना खाइए बैठ के तो मजा आ जाए। लेकिन करना महंगा 60 रुपया भज बनो, 200 के ज़्यादा से तो कोई दिक्कत नहीं। ये हो गया हमारा चावल, चातर ले में थोड़ा सा मक्खन डाल दिया। ये हो गया चिकन, ठीक है ठीक है, लाजवाब लाजवाब। चल ये हो गया चिकन चावल। ये प्याज नहीं काटे हम लोग, थोड़ा सा हम लोग का ये नलका है, इसका पानी हो गया है ख़त्म। अब इसको हम लोग रिफ़िल करेंगे तभी प्लेट धो पाएंगे, बर्तन धो पाएंगे। तो बंटी पूरा भरिए क्या? नहीं बस ये बर्तन धोबा और ही करे पड़ी बंटी। दे हम बताएं, हम कहते हैं 1 मिनट रुकिए ना। अरे हम करते हैं ना, वो थोड़ा सा फाड़ के ना इसमें से थोड़ा थोड़ा रेतवा मिला के। हाँ रेतवा से खाना खा लिए हैं।
अब हम लोग बना रहे हैं कॉफ़ी। हो तो गया कलर, देखो जो गिला थोड़ा। 8:23 हो गया और हम लोगों ने अपना खाना खा लिया है। चावल चिकन ही बनाए थे और कॉफ़ी बना लिए और हम लोग कॉफ़ी पी रहे हैं। ये बंटी का कॉफ़ी है। कैसा बना देखो तो, टेस्ट करो। मुझे तो बड़ा सॉलिड लग रहा है। बहुत टेस्टी बना कॉफ़ी। बताओ जिदान, हाँ, कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है। पैर में 6 बजे से ना, नहीं 5:30 बजे तो अंधेरा हो गया था, तब छोटा में जला रहे थे। अभी क्या टाइम हो गया? ये देखिए भाई, हमने यहाँ आग जलाया हुआ है। वालेकुम अस्सलाम। ये देखिए। हाँ, तो हम लोग 6 बजे से लेकर 9 बजे तक, 9 साढ़े 9 बजे एक तक भी दिखा रहा हूँ। आधा घंटा भी और जलाएंगे हम लोग। कभी खाना खुना बना के उसके बाद हम लोग, हाँ जी दोस्तों, तो हम लोगों का आज तो स्टार गेजिंग खूब किए हैं हम लोग। खाना खा लिए सही टाइम से, बहुत सारे स्टार गेजिंग किए हैं और इसका वीडियो तो नहीं बन सकता है, लेकिन हमने फ़ोटो खींचे हैं, वो फ़ोटो मैं डाल दूंगा आपको। बंटी जी बोलो, कुछ बोलो। अभी हम लोग का हो गया डिनर। अब हम लोग जा रहे हैं सोने। फोटो खींच लिया हम लोग। गुड नाइट। हाँ भाई, गुड नाइट। हम भी गुड नाइट बोल रहे हैं।